लास्ट पराठा कब खाया था? आई थिंक 2 दिन पहले. और फिर भी ऐसे फिट रहते हैं आप? पराठे से फिटनेस का क्या फ़र्क है? मन भर के खाओ. नहीं खाओ, देखिए इट्स अ वेरी सिंपल थिंग. आप जो मर्जी खाओ, लेकिन एक्सरसाइज 1 घंटा करते रहो हमेशा. 1 घंटे करते हैं रोज आप? हाँ, 1 घंटा करता हूँ मैं. 1 घंटा, कभी 1.25 घंटा हो जाता है, कभी 2 घंटे हो जाते हैं, कभी 40 मिनट, लेकिन 1 घंटा तक तो रहता ही है.